राजू, तू तो जिंदगी भर भिखारी ही मरेगा। एक दिन मैं भी बड़ी नौकरी करूंगा। पर मैं तो कभी स्कूल ही नहीं गया, फिर नौकरी कैसे मिलेगी? सुनो, जो भी कालू पहलवान को हराएगा उसे रेलवे में नौकरी मिलेगी। ये मेरी जिंदगी बदलने का मौका है। दोस्तों, मुझे लाइक और सब्सक्राइब करो ताकि मैं ये कुश्ती जीत पाऊं। तू मुझे नहीं हरा सकता। आज मेरी मेहनत जीतेगी।